एक और मादी फेवरेट मेरी मादी थी माशाल्लाह से, खूबसूरत मादी, पीलों में बनी हुई है, ठीक है। और खजूरी, ठीक है, देखें माशाल्लाह से प्योर खजूरी लाखी मादी माशाल्लाह से। घर की पट्टी नई तैयार हुई है, अभी 2 साल ही हुई है माशाल्लाह से। पिछले सीज़न इसकी ब्रीड करवाई थी, वो बच्चे दोस्तों ने छोड़े ही नहीं, उठा के ले गया, कोई कोई ले गया, कोई कोई ले गया। इस दफ़ा देखते हैं इंशाल्लाह हमारे पास इसकी ब्रीड बचती है कि नहीं माशाल्लाह से। इसकी माँ भी मैं दिखाऊंगा आपको, चेक करें, बहुत खूबसूरत और बहुत नायाब मादी माशाल्लाह से। अल्लाह पाक ज़िंदगी करे इसकी भी, और इंशाल्लाह उम्र रही ज़िंदगी रही इसकी तो अच्छा शौक़ दिखाएगी ये मादी इंशाल्लाह।